फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। मैं आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ईश्वर की कृपा आप लोगों पर सदैव बनी रहे। तो चलिए आप लोगों को एक बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जाता हूँ जो मेवाड़ भूमि के राजा महाराणा प्रताप के उस बलिदानी घोड़े चेतक की है। तो चलिए चलते हैं कविता की ओर और सुनिए। मुगलिया काल में जलालुद्दीन अकबर के गाल पर कमाल के चाटे सा पड़ा था युद्ध। मुगलिया काल में जलालुद्दीन अकबर के गाल पर कमाल के चाटे सा पड़ा था युद्ध। राजा मेवाड़ के प्रताप महाराणा उसके माथे पर सोने के मुकुट सा जरा था युद्ध। अरे हल्दी की घाटी में वीर प्रपाटी में मेवाड़ की माटी में मौत सा लड़ा था युद्ध। दूजे युद्ध घोड़े पर बैठ लड़े शेर। अन्य युद्ध घोड़े पर बैठ लड़े शेर। वहाँ शेर पर सवार बबर शेर ने लड़ा था युद्ध। वहाँ शेर पर सवार बबर शेर ने लड़ा था युद्ध। भारत की माटी का बंधन अनेक बार चंदन माने से मस्तक लगाता हूँ। वीर राजपूतों की वसुंधरा ये वीर भूमि रंगीले राजस्थानों को मस्तक झुकाता हूँ। चेतक पे सवार महाराणा प्रताप इन्हें श्रद्धा की शौर्य शब्द समिविधा चढ़ाता हूँ। तालियों की गूंज से हौसला बढ़ा दो आप, चेतक की तहपों की गूंज सुनवाता हूँ। तालियों की गूंज से हौसला बढ़ा दो आप, चेतक की टापों की गूंज सुनवाता हूँ। पानी है पनास का इस पानी से तुम तन मन धो लो। पानी है पनास का इस पानी से तुम तन मन धो लो। इस बहादुरी की धरती में तुम पौरुष की फसलें बोलो। तुम वीर पुत्र हो वीरों के वीरों जैसे निर्भय डोलो। बस एक धर्म है देशभक्ति तुम इसके अनुयायी हो लो। है प्यार अगर इस धरती से तो फिर दोनों बाजू खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। जो सूरज के आगे चलता वो उस रथ का हकवैया था। जो नाव डूब जाती थी वो उस नाव का प्रबल खेवैया था। उस नरनाहर में मातृभूमि का पूरा कर्ज उतारा था। राणा प्रताप मेवाड़ गगन पर चमका एक सितारा था। ये उदय सिंह राणा का अद्भुत सुत बचपन से ही अभिमानी था। आकाशीय विद्युत सा चंचल यह चक्रवात की धानी था। जो जन्म लिया अंजनी कोख से वीर वृद्धि हनुमंता ने, वैसे ही सिंह जना था कि श्रीवाई जी जयवंता ने। नेत्रों में प्रबल प्रभंजन था, माथे पर सूर्य चमकता था। अंतस की आभा से मानो पूरा ही पिंड दमकता था। जो बाल भास्कर भोर प्रहर से प्रतिक्षण बढ़ता जाता है, वैसे वैसे मेवाड़ राज्य का सूरज चढ़ता जाता है। जैसे भुजगंडों की मछलियां करती जाती थी, वैसे वैसे मेवाड़ भूमि की चिंता बढ़ती जाती थी। घर में थी घुटन और मुगलों के रोज आक्रमण होते थे। ये चंद विभीषण जो खुद ही गद्दारी का विष बोते थे। ये एक समय की साजिश थी, ये एक काल की साजिश था। एक साजिश के साक्षी हो लो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। हल्दी घाटी का युद्ध। मुगलों के राजा अकबर ने षड्यंत्र रचा आघाती था, लेकिन प्रताप का भी तेवर तेजाबी था, प्रतिघाती था। अकबर ने राजा मान सिंह को सेनापति बनवाया था। राजपूती सेना के विरुद्ध राजपूतों को भड़काया था। रणक्षेत्र बनी हल्दी घाटी, चतुरंग शत्रु हरी हुई उसके विरुद्ध थी। राणा की बलिदानी सेना खड़ी हुई। इस बीच युद्ध के शंख बजे, रण ढोल बजे, मृदंग बजे, घड़ियाल बजे, घनन जो जारी युद्धक जंग बजे। बज उठी तेज तलवार, उठी मुगरा बरछी तलवार बजे। बंदूक के शहनाई संग तोपों के मुखर से तार बजे। दुधारी बाजी घन घन छुरिया छम छम छाप बजी। चन चन चनाक चंद्रहास दुश्मन की दर्दनाक बजी। धनुषों की डोरी धन धन, तीर बोलते सन सन। घोड़ों की घंटी टन टन, हाथी का घंटा घन घन। अरे सिर कटकर गिर जाते थे, पर लोथे ही अड़ती रहती थी। और कहीं बिलक धड़ से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी। अरे जिसको भगौर देता चेतक उसका बख्तर कट जाता था। जिसको भाला घुस जाता था गुब्बारे सा फट जाता था। वो नीले घोड़े का सवार तूफान दिखाई देता था। जिस ओर निकल जाता चेतक शमशान दिखाई देता था। जिस ओर निकल जाता चेतक शमशान दिखाई देता था। उस नीले घोड़े का कौतुक देखो, अपनी आंखें खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो।
भैरव बन गया त्रिशूल और दोधारी चामुंडा बन बैठी। फिर रक्त बीज बन गए मुगल वर्षी चामुंडा बन बैठी। बैरी को तक्षक ते प्रताप ठुंकार बन गया था चेतक। थी सूखी घास मुगल सेना अंगार बन गया था चेतक। कि मुगलों के अभिमानी घोर की पल में पुकार हो जाती थी जब तक वो अल्लाह कहते तलवार पार हो जाती थी। कि मुगलों के अभिमानी घोर की पल में पुकार हो जाती थी जब तक वो अल्लाह कहते तलवार पार हो जाती थी। बैरी के सर पर था चेतक, हाथी के ऊपर था चेतक। चेतक आंखों के आगे था चेतक, छाती के भीतर था चेतक। थल में चेतक, जल में चेतक, छल में चेतक, बल में चेतक। लोहों की नदियाँ बहती थी, नदिया की कलकल में चेतक। पानी की लहरों पर चेतक दौड़ रहा चेतक। चलता अंगारों में वाणी पर चेतक दौड़ रहा चेतक। घुस गया विचारों में अरे राणा पर होता वार अगर अरे राणा पर होता वार अगर तो तुरंत झुकाई देता था अपना चेतक। यही यहाँ डूब जाता चेतक तो वहाँ दिखाई देता था। यदि यहाँ डूब जाता चेतक तो वहाँ दिखाई देता था। मेवाड़ विजय के रास्ते में खुद का तन रोड़ा बना दिया। चेतक योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। चेतक योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। चेतक कहता रणचंडी से आओ, चेतक कहता रणचंडी से आओ, अपना खप्पर धोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। थी बाघ मुक्त नीली आंखें, पैर उठाता था राणा की एक इशारे पर चेतक फौरन मुड़ जाता था। बैरी सेना के सागर में चेतक तैराकी करता था, जाते जाते मुड़ जाता था। बेहद चालाकी करता था। जिसकी छाती पर चेतक की तगड़ी टाँपे पड़ जाती थी उसके सीने में भाली सी दोनों टांगे गड़ जाती थी। तभी चेतक मानसिंह हाथी सवार अश्वार नजर आया। राणा के संग चेतक की भी आंखों में कौन उतर आया। राणा कोई कौतुक करते इससे पहले वह घूम गया। अपनी टांगों को प्रबल वार हाथी का मस्तक चूम गया। आघात अश्व का भारी था, सहकर हाथी लड़खड़ा उठा। इतने में राणा का वाला विद्युत जैसा गड़गड़ा उठा। गद्दार ठहर जा, पूर्ण हुए सब पाप तुम्हारे लगते तुम भूल गया। रण कौशल में हम बाप तुम्हारे लगते हैं। मच गई खलबली मुगलों में राणा का शोर उठा। घनघोर समर के अंधकार में जैसे कोई फोर उठा। आगे करुणा का सागर है, इस करुणा में थोड़ा रो लो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। राणा के प्रबल प्रहारों का न तोड़ दिखाई देता था, न हल्दी घाटी में चेतक का जोर दिखाई देता था। संख्या बल में अकबर का दल राणा के बल से भारी था। हजारों घाव लगे थे पर राणा का हमला जारी था। खिर गया श्रृंगालों में नाहर, राणा को संकट बूझ गया। पर एक लिंग का हठी पूत दोधारी लेकर जूझ गया। इतने में झाला आ पहुँचे, बोले राणा प्रस्थान करो, तुझसे कल को आशाएं हैं कुछ, उसका भी तो ध्यान करो। राणा बोले रण में झाला मैं इंच इंच कट सकता हूँ, पर पैच भवानी तुलजा की मैं कभी नहीं हट सकता हूँ। तब एक लिंग का नाम लिया दे घोर शपथ। झाला बोले दुश्मन का वार लिया खुद पर होकर लथपथ। झाला बोले इनको मैं धूल चटा दूंगा, देखो तुम कल के मंगल को। झाला ने कसम दिलाई तो राणा चल निकले जंगल को। बढ़ते बढ़ते राणा मग में 21 गज का नाला आया। चेतक का तन था लस्त पस्त लेकिन जैसे ज्वाला आया। अपनी पूरी ताकत समेत चेतक छलांग लगा बैठा। राणा की रक्षा करने को अंतिम छलांग लगा बैठा। राणा की रक्षा करने को अंतिम छलांग लगा बैठा। उस नील अश्व ने स्वामी भक्ति का पाठ स्वामी को सिखा दिया। उस नील अश्व ने स्वामी भक्ति का पाठ सभी को सिखा दिया। करवट लेकर बेजान शीश राणा की चरणों में टिका दिया। फिर लगा अचानक घोटक ने जैसे अपना मुंह खोला हो। चलते चलते जैसे शहीद चेतक ने बस ये बोला हो, मालिक मालिक मेवाड़ घराने का मैं कर्ज चुका कर जाता हूँ। माथा सहला कर विदा करो, मैं फर्ज निभा कर जाता हूँ। बस एक याचना है स्वामी, बस एक निवेदन है स्वामी, बस एक प्रार्थना है स्वामी। शत्रु का सिद्ध षड्यंत्र न हो, जब तक चेतक की याद रहे मेवाड़ मेरा प्रतंत्र न हो। चेतक तेरी बलिदानी गाथा हिंदुस्तान भी गाएंगे, श्याम नारायण भी, हर नौजवान भी गाएंगे। चेतक तेरी सौगंध मुझे
चेतक तेरी सौगंध, मुझे दुश्मन का नाम नहीं होगा। जब तक ये राणा जिंदा है मेवाड़ गुलाम नहीं होगा। और राणा ने भी एक वचन दिया चेतक को, और एक वचन मेरा भी है जिसकी प्रतिपूर्ति नहीं होगी। चेतक तेरे बगैर राणा की कोई मूर्ति नहीं होगी। अमर अमरेंद्र की विनती है, अमर अमरेंद्र की विनती है, अब तो दोनों बाजू खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो।